एक साउंड इफेक्ट इतने इम्पोर्टेंट, आप इन रोस्टर से पूछो जो सिर्फ इन्हें यूज करके लाखों रुपए कमाते हैं। आप इमेजिन करें आप कोई मूवी देख रहे हो और उस मूवी में साउंड इफेक्ट ही ना हो। जल्दी से आ जाओ इस वेबसाइट में mystand.com। यहाँ पे आप जाओगे, आपको बटन दिखेगा, आप बटन पे क्लिक करो, आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट आ जाएंगे। जो भी आपको अच्छा लगे आप डायरेक्ट डाउनलोड करो। मीम्स वगैरह जो भी क्लिप की आपको साउंड इफेक्ट चाहिए अपडेट्स यहाँ से डाउनलोड करो। मैं भी वहीं से यूज करता हूँ, पॉपअप वगैरह जितने भी साउंड इफेक्ट है मैं सब वहीं से डाउनलोड करता हूँ। अगर आपको अच्छी लगे ये वेबसाइट मुझे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा।